2015 चंडीगढ़ ITF वर्ल्ड टेनिस टूर मेंस टूर्नामेंट में फिर से आपका एक बार स्वागत है। चंडीगढ़ लॉन टेनिस एसोसिएशन में ये पुरुषों के डबल्स फाइनल का मुकाबला है, जिसमें कोरिया और भारत की टीमें आमने सामने हैं। कोरिया की तरफ से युनसुक ज्वांग और वुबिन शिन, वहीं भारत की तरफ से सिद्धांत और करण की जोड़ी है। फाइनल मुकाबला मेंस डबल्स का बहुत ही हाई पेस्ड होता है जब भी अगर हम मेंस डबल्स की बात करें, और ये ऐसा वर्ग है जहां पर भारत ने हमेशा अच्छा किया है। और जितनी भी ख्याति भारत को अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर मिली है, उसमें से एक बड़ा योगदान हमारे पुरुष डबल्स खिलाड़ियों का रहा है। रेफरी की भूमिका में एंटन डिसूजा। व्हाट यू सी ऑन योर स्क्रीन इन द व्हाइट टी शर्ट इज सिद्धांत भाटिया एंड इन द अदर लाइट ब्लू टी शर्ट इज करण सिंह, हु इज ऑल्सो अ वेरी गुड सिंगल्स प्लेयर, अ वेरी प्रॉमिसिंग प्लेयर। एंड वी हैव अ पेयर फ्रॉम कोरिया, वुबिन शिन इन द ऑरेंज टी शर्ट and Yunsuk Jung in the white t-shirt. Doubles is all a game of combination, synergy between two players, and how they, now we are starting with again a contrasting style. The Koreans are playing from the baseline. And that's it. Good first serve, nicely put away by Siddhant. That's so very important to have communication between two players, which we just saw. And there's an unforced by Yunsuk, 30 love. They have a game plan, they stand at the baseline, and as the rally starts, they get onto the net. A different approach, 30 love. Fault for serve. Oh, unforced error by Karan, 30-15. Showed a huge loop on his forehand. Oh. That was an unforced error by Siddhant. It was an easy volley that could have been put away, but he put it away in the net. 30 all. Oh, that's a great serve down the line on the backhand. 40-30. An advantage of the Indians. Ball first serve. Let second serve. Nice, beautiful action by Karan. Effortless. And nicely put away by Siddhant, which left Bhuvan completely stranded. With that, India leading 1-0. In the finals of the men's doubles. We're definitely going to be seeing some exciting tennis. These days, one thing is for sure, that Rohan Bopanna has shown the way to a lot of players that doubles you can carry on playing till the age of 40 to 45. That would encourage a lot of Indians not to give up and keep trying in singles and also in doubles at the same time. We can see Wobin Shin getting ready to serve. Laval. Fault first serve. Oh, beautifully volleyed by Siddhant. And
put away. He's very smart at the net. Love 15. Both these young Indians seem to have very good synergy among themselves. Looks like they've been playing for quite some time together. Oh, just unlucky. But the correct approach, 15 all. You need to come onto the net, which is so very important. Oh, that's a nice serve by Bubban. Curran creating an unforced error on his forehand. 30-15. Ball first serve. Was an unforced error by Bubban, hitting the ball way outside the tram lines. 30 all. In the recent years, the Koreans have been doing extremely well at the professional circuit of tennis. Oh, that's nicely poached by Yoon Suk. 40-30. The idea is not to give unforced errors. The idea is to make the opponent play. And thereafter, if you lose, it's perfectly okay. But make your opponents fight for each and every point. Beautiful by Siddhant. Curran should be moving to the net, and that's what makes a difference. He should have approached the net, and that's a lovely winner by Bubban, with that game being one all. Mahavir, अच्छा doubles का match हो रहा है अभी तक. देखें आगे क्या होता है. Indian pair की अच्छी understanding है. I think जो चारों ही खिलाड़ी हैं, they are so young. It's so nice to look at them. खासकर Korean ऐसा लग रहा है कि अभी स्कूल से ही आए हैं. ऐसा सिद्धांत सर्विंग. अच्छा पावरफुल फोरहैंड जैसे करण वॉली में कन्वर्ट नहीं कर पाए. और कोरियन टीम वुबिन शिन और युनशुक जैन की जो कॉलिंग है वो साफ सुनाई दे रही है. जो हिट कर रहा है वो माइन का कॉल दे रहा है. इस बीच सिद्धांत फर्स्ट सर्व फॉल्ट. डबल फॉल्ट. इस डबल फॉल्ट में लव 30. थोड़ा सा सर्विस पर अब दबाव जरूर होगा. एंड दीज आर द क्रूशियल मोमेंट्स विच अ टीम हैज टू कैपिटलाइज. बहुत ही अच्छी वॉली युनशुक द्वारा. बहुत ही डीप थी और मौका नहीं दिया सिद्धांत को कि वहां से वो रिटर्न कर पाते. इस समय 3 ब्रेक पॉइंट कोरियाई टीम के.
इस ऊपर होगा दबाव सिद्धांत बहुत ही अच्छी वॉली इंटरसेप्ट किया वहां पर करण ने एक ब्रेक पॉइंट बचाने में कामयाब जरूर रहे हैं दो ब्रेक पॉइंट अभी भी कोरियाई टीम के पास अच्छी सूझबूझ अच्छी सर्व नतीजा अनफोर्स्ड एरर वुबिन द्वारा 30-40 अच्छा मिनी फाइट बैक लेकिन यहां पर रुकना नहीं है अभी भी ब्रेक पॉइंट बहुत ही पावरफुल फोरहैंड युनचुक जैंग द्वारा इंटरसेप्ट करने की कोशिश थी लेकिन कंट्रोल में नहीं रख पाए वॉली करण नतीजा ये कि सब ब्रेक हो गई है भारतीय जोड़ी सिद्धांत और करण की 2-1 से आगे कोरियाई जोड़ी अभी तक जो पेस है जो टेम्पो है वो बहुत हाई देखने को मिला है क्योंकि आप इस खेल को कई सालों से कवर कर रहे हैं दुष्यंत जी क्या किसी खिलाड़ी का एक टीम में एक अपना रोल होता है कि या फिर दे हैव टू बी अ कंप्लीट प्लेयर इन देयर ओन एंटिटी या फिर एक खिलाड़ी का एक टीम में एक अलग रोल होता है नो महावीर यू विल सी मोस्ट ऑफ द डबल्स प्लेयर दे डोंट हैव टू बी टॉप सिंगल्स प्लेयर इट इज द अंडरस्टैंडिंग इट इज द कॉम्बिनेशन विद हाउ दे प्ले नाउ व्हाट वी आर सीइंग ऑफ दिस कोरियंस आप इनकी बॉडी लैंग्वेज देखो आफ्टर ब्रेकिंग हाउ दे अप्लॉडेड ईच अदर दैट्स अ ब्यूटिफुल शॉट पर आई थिंक इट्स जस्ट आउट और जो अपने इंडियन प्लेयर्स हैं करण और सिद्धार्थ दे गुड प्लेयर्स बट बॉडी लैंग्वेज इतनी पॉजिटिव नहीं शो कर रही है अभी तक इज हाउ यू पंप ईच अदर एंड मेक योर सेल्फ प्ले टू द ऑप्टिमम कैपेसिटी ऑफ योर केपेबिलिटी Oh, that's a very nice rally, beautifully played by Siddhant. 15 all. Siddhant has a nice understanding of doubles, but only I just felt his serve was very weak right now. Yunsuk. 15 all. Unforced error by Karan. That's a nice serve on the body, 40-15. Not required at all. Again an unforced error by Karan. I just feel the Indian pairs is big lackluster, Mahavir. Abhi unki jo body language hai na, usme josh nahi hai. Doubles mein aapko ek dusre ko josh dilana bahut zaruri hota hai aur to play to plan thode se subdued lag rahe hain mujhe. कभी कभी ये भी हो जाता है कि आपसे अगर गलती होती है तो आप सोचते हैं कि आपने अपने पार्टनर को लेट डाउन किया है तो वो फीलिंग जस्ट ब्रिंग्स योर शोल्डर्स लेट डाउन लेकिन उन सब का डबल्स में समय नहीं होता है इट्स अ वेरी गुड सर्व बाय करण एंड ग्रेट फिनिश बाय सिद्धांत और डिफरेंस यही है कि करण जैसा आपने कहा कि इज एक्टिव इन सिंगल्स सर्किट ऑल्सो So you can see a lot of pace and accuracy in his serve. और सिद्धांत की सर्व थोड़ी सी कमज़ोर नज़र आई है बनस्पत अगर हम करण की बात करें
30 love. Beautiful serve down the line. A big ace. Taking the score 40 love. बहुत कैजुअल खेल गए करण. अच्छा रिटर्न भी था वहां पर युनशुक जांग द्वारा. पहले गेम में भी हमने फाइनल के देखा था पहले ही मैच कि जब करण सर्व कर रहे हैं तो गेम एकदम एक तरफा सा लग रहा है. Good serve and good finish by Siddhant. Again a good combination shown. A very dominant game by the Indian pair. Takes the score to 3-2. तो जो आपने लैकलस्टर की बात की है उस लगता नहीं कि ये बहुत ज़्यादा एक दूसरे के साथ खेल रहे हैं. जो बॉडी लैंग्वेज की भी आप बात कर रहे थे जो यू टॉक टू ईच अदर. कभी कभी हालांकि इसे देखने का एक अलग नज़रिया भी होता है कि ज़्यादा बात करने की ज़रूरत नहीं होती. इट डिपेंड्स ऑन द पर्सनैलिटी ऑफ बोथ द प्लेयर्स वेदर दे वॉन्ट टू पम्प ईच अदर अप. जब भी आप अपने देश के लिए खेलते हैं या फिर कोई टूर्नामेंट खेलते हैं तो इट्स यू नो द स्टेज इटसेल्फ इज़ गुड इनफ टू मोटिवेट योर सेल्फ. But maybe it depends on the personality of the players who are playing with each other. Said that we would be having Bhuvan Shin to serve. The score reading 3-2 in favor of the Koreans. Wall for serve. Oh, that's a lovely forehand by Karan and beautifully anticipated by Siddhant by putting the ball away. Mahavir, as the match rolls, we'll keep talking about doubles and the importance of doubles for the players, not only from the professional perspective point of view, from also enhancing and making a longevity of their careers. Because singles ka ek samay hota hai. See, when we talk about players like Leander Paes, Mahesh Bhupathi, their careers in tennis got, in the span got slightly longer because they were into doubles and they became top class doubles players. Vis-a-vis the same thing for Rohan Bopanna. He's 44, 45, still playing doubles world number one. We are talking about Yuki Bamri now getting into doubles. So, same way the youngsters. Ball first serve. Oh, that's an unforced by Karan. You can see him fisting his hand against the racket. 30-15. Nice serve by Bhuvan. That's a beautiful serve down the line. 40-15. First fault. The linesmen have to be very, very alert. Nicely anticipated by Yunsuk. With that, we have the Koreans leading 2-4, and we would be having Siddhant serving now. Very good doubles player, but just needs to be a bit more stronger on a serve. I think this is the game that's going to decide
this set. Trying for a big backhand. An error takes the score to 15 love. First serve fault. बहुत ही अच्छा एंटिसिपेशन वहाँ पर करण द्वारा, और खासकर जो प्लेसमेंट थी, ही मेड इट श्योर कि जो बॉल को वो प्लेस करें तो कोर्ट से बाहर जाए, न कि सीधा खिलाड़ी के पास. सो इट्स अ गुड स्टार्ट फॉर इंडियन पेयर. 30 लव. इजी गुड सर्व बाय सिद्धांत. A weak return made the work easy for Karan, who just killed it on the net. Good serve on the backhand makes the Korean player Yoon Suk Yang stretch himself, and a lovely game. 40. They didn't allow the Korean pair to score even a single point of the serve of Siddhant. So Siddhant getting into his groove in the serve. Korean team still with an advantage. Dushan ji, ye bhi kaha jata hai ki phir kuch khiladi singles mein easy route lene lagte hain doubles ki taraf jane ka, rather than you know giving their entire all out in the singles. कहीं आपको भी पता चल जाता है कि नहीं, मैं अब टॉप 100 टॉप 50 में ब्रेक नहीं कर पाऊंगा. सो लेट्स स्टार्ट प्लेइंग डबल्स. सो इज इट ऑल्सो द वन थिंग दैट हैज बीन पुट ऑन अ प्लेयर्स. या वी आर अबाउट टू स्टार्ट द गेम, वील टॉक अबाउट इट. लव ऑल यू सक सर्विंग फॉल्ट फर्स्ट सेट. कोरियंस लीडिंग 4-3 विद वन ब्रेक इन द पॉकेट. Oh, that's a beautiful shot by Yoon Suk. He took his time, disguised it, and on the forehand down the line, beautifully floated inside the court. 15 love. That was a very nice retrieve by Siddhant, but fell short. 30 love. अभी जैसे महावीर आपने बोला था कि it's not the easy route. आजकल जो tournaments होते हैं, oh, that's an unforced. 30-15. Oh, beautifully anticipated by Wobin. 40-15. Siddhant is asking that the ball was out. They're talking to the linesman. But we don't have the liberty of the hawk's eye here. But they'll need to accept the umpire's decision. Ball first serve. Oh, that's a nice forehand.
Oh, beautifully anticipated by Woburn. Nice synergy between both the Korean players. Mahavir, अभी जो अपन बात कर रहे थे, it is not that वो lazy हो जाते हैं. लोग सोचते हैं टेनिस में पैसा बहुत है. हाँ, टेनिस में पैसा है, पर टॉप 50 टू टॉप 75 प्लेयर्स के लिए जो कंसिस्टेंट रहते हैं, बाकी के लिए इट इज़ वेरी वेरी एक्सपेंसिव. अब जैसे ITF टूर्नामेंट्स है, इसके बाद चैलेंजर्स आते हैं 50, 75, 100, 125, 175. वील टॉक अबाउट इट. यहाँ पर लाइन्समैन के कॉल को करेक्ट किया गया है रेफरी द्वारा, सो दे विल रीप्ले द पॉइंट. ट्राइंग फॉर अ बिग सर्व, करण मेकिंग दैट एरर, गोइंग डाउन द लाइन, टू फार फ्रॉम द लाइन. अच्छा पेस को चेंज किया, लॉट ऑफ स्पिन बाय करण इन दैट सर्व. 15 love, बहुत ही निर्णायक ये गेम है. It's virtually to save the set. India will have to win this game. Karan. Good action. Mine ka call kiya tha, lekin tab tak late ho gaye the. Aur Woburn Chin jab tak प्रयास करते, एक कमज़ोर रिटर्न कह सकते हैं इसे, नेट पर उतनी ही मुश्तैदी से मौजूद भारतीय जोड़ी ने पॉइंट हासिल किया. फर्स्ट सर्व फॉल्ट, 30 love. गुड सेकंड सर्व, गेंद घूमती गई विद अ लॉट ऑफ स्पिन ऑन इट. India seems comfortable when Karan is serving. He's with his quick, fast serve, he's creating opportunities. Lot more. Again, an unforced error from Woburn gives the game to India 4-5. अभी भी एक break के साथ Korean team, हल्का सा advantage उनके. अगले गेम में मिल सकता है. नाउ अगर आप देख रहे हो कि मोस्ट ऑफ द टेनिस प्लेयर्स आर ओनली कमिंग आउट फ्रॉम तमिलनाडु, तो देयर इज एन इनकंसिस्टेंट प्लेटफॉर्म इन एवरी स्टेट इन द डेवलपमेंट ऑफ द ग्रास रूट लेवल. ब्यूटिफुली, ओह दैट्स वेरी वेल प्लेड बाय द इंडियंस. Kept anticipating and ultimately they got the dividends. Love 15, very important for them to break. Oh, very well played by Karan. Too good anticipation by him. Body language is very good of Karan. Seems to be very solid. We've been hearing a lot about him, but just waiting for him to perform at some higher level. Well anticipated by Yunchuk. 15-30. That was a nice try. He attacked the ball, but unfortunately the ball went out. But that was the correct application. On that serve, Mahavir, all doubles is all strategies, tactics, mind and synergy, understanding, combinations.
वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट, 30 all. That's a good serve. Set point to the Koreans now. Let's see if they can capitalize on it. Oh! Beautifully returned by Siddhant. Misjudged by Yoon-suk. He anticipated it well, but the ball went out. So we come to deuce again. महावीर आपको मालूम पड़ा कि क्या मिसअंडरस्टैंडिंग हुई है? मुझे तो समझ में नहीं आया. आई थिंक सिद्धांत ये कह रहे थे कि दे आर टॉकिंग टू द कोच हु इज सिटिंग ऑन द साइड एंड दे आर टेकिंग टू मच ऑफ टाइम. शायद एक स्ट्रेटजी भी हो सकती है बिकॉज दिस इज अ वेरी क्रूशियल पॉइंट. इट्स अ वेरी क्रूशियल पॉइंट और अगर सिद्धांत ने जानबूझ कर ये किया है तो बहुत ही समझदारी भरा काम किया है. But you have to follow it with the game. It was a weak return by Karan, capitalized by Yoon-suk on the net. And that's the set point, 6-4. Pehla set isi ke saath Korea ke naam raha hai, 6-4 se. But I don't think the score line does any justice to some of the very interesting rallies and points and the thrilling contest between both the teams. दूसरा सेट सिद्धांत बांथिया. एक बेहतर फिनिश की उम्मीद करण से रही होगी. नतीजा ये कि मौका जरूर मिल गया था वुबिन को. बढ़िया फोरहैंड जिसे कंट्रोल नहीं कर पाए करण. Got wrong footed, जहां एंटिसिपेट किया था वहां नहीं. कुछ ज्यादा अतिरिक्त जोर लगाने का खामियाजा Yoon-suk Yong को. एरर कर बैठे 30-15. अच्छा नेट प्ले भारतीय जोड़ी द्वारा. एरर का नतीजा कि भारत अब बराबरी पर आ गया है दूसरे सेट के पहले गेम में 30 all. लगातार आपस में बात करते हुए कोरियाई खिलाड़ी. नाइस क्रॉस कोर्ट बैक हैंड बाय Yoon-suk Yong gives them a break point. इस बार कोई गलती नहीं की. Beautiful play at the net by both the Indian players, giving answer to every question asked by the Korean pair. दोनों एक दीवार बनकर खड़े हो गए थे. जो भी return वहां से आ रहे थे उसका सही जवाब और करण और सिद्धांत के पास. Place the ball beautifully in different directions of the court. लेकिन ये गलती नहीं करनी पड़ी. फिर से मौका गंवा दिया. सारा अच्छा टेनिस जो आपने उस गेम में खेला वो आपकी एक गलती के कारण
धरा का धरा रह गया 1-0 बढ़त, फिर से एक ब्रेक कोरियाई टीम को। यू नो महावीर, विद द न्यू रूल जहाँ डबल्स में ड्यूस नहीं होता है, बस एक ही पॉइंट मिलता है आपको, आप पूरी मेहनत कर लो। आपने देखा कि एक पॉइंट में कैसी मिस्टेक करी इन्होंने, एंड दे आर अ ब्रेक डाउन, बट वेरी गुड डबल्स वी आर वॉचिंग। एंड लास्ट इन द लास्ट सेट ऑल्सो सिद्धांत गॉट ब्रोकन, एंड इन द सेकेंड सेट फर्स्ट गेम इज गॉट ब्रोकन, सो वील बी हैविंग वोबन शिन टू बी सर्विंग। Koreans leading 1-0. That's an out ball by Verben. Love 15. The Indian pair of Siddhant and Karan need to fight back and break Verben and Yunshuk in order to stay in the set. Open court, Siddhant put the ball on the net, 15 all. Both the Koreans have good understanding between them. They seem to be enjoying their doubles. Body language, Mahavir, is very positive of the Koreans. They're fisting after every rally, which only is pumping them. 30-15. Oh, that's a lovely backhand return by Siddhant, forcing Yunshuk to do an unforced on the volley. 30 all. Oh, that's a beautiful forehand cross court by Karan. 30-40. Indians have a good chance to break here. Oh, that's a lovely forehand winner by Runshin. Deuce. We just need to play one point. A very, very important point for Indians. Come on! You can see Karan throwing his racket and the Koreans happy, just holding on to the serve. Mahavir, very interesting match. Indians can still hold on. पर फ्रस्ट्रेशन देखा गया करण द्वारा, ऐसा लगा कि हाथ में आया मौका चला गया है। 30-love हम ऊपर थे, वी हैड अ ब्रेक पॉइंट ऑल्सो फ्रॉम, बट फ्रॉम देयर द कोरियन पेयर ऑफ युनशुक चियांग एंड वुबिन शिन मेड अ ग्रेट कम बैक, और मौके बार बार मिलते नहीं। फर्स्ट सर्व, वही फ्रस्ट्रेशन था करण द्वारा कि उन्होंने अपना रैकेट पटका। फर्स्ट सर्व फॉल्ट, बहुत ही अच्छी सर्व डीप, उसे एक पावरफुल रिटर्न की कोशिश, नियंत्रण नहीं था युनशुक यांग के रिटर्न में, नतीजा एक एरर। 15 ऑल। फॉल्ट, अच्छी सर्व थी लेकिन ना।
पहले ही अपने लेफ्ट में चले गए थे बड़ा फोर हैंड शॉट मारने की फिराक में, गलती कर बैठे वुबिन श्विन। 30-15 अच्छा रिटर्न बॉडी पे जिसका सिद्धांत के पास कोई जवाब नहीं था, गलती वो उसके पहले वाले शॉट में ही कर बैठे थे नेट से बहुत करीब से जब उन्होंने रिटर्न किया, एक मौका बन गया। कोशिश जरूर हवा में, दोनों पैर हवा में थे लेकिन शायद 4-5 इंच छोटे रह गए युनशु क्यांग। नंदलेस अ गुड किल बाय सिद्धांत एट द नेट और इस गलती के साथ ही भारतीय टीम अपने सर्व होल्ड करने में कामयाब। दूसरे सेट का पहला गेम भारतीय टीम ने अपने नाम किया। इस समय कोरियाई जोड़ी पहला सेट 6-4 जीतने के बाद दूसरा सेट 2-1 से आगे है। गुड कंडीशंस टू प्ले टेनिस। युनशुक सर्व करेंगे करण को, कहीं ना कहीं भारत को एक ब्रेक जरूर लेना होगा। फर्स्ट सर्व फॉल्ट, बहुत ही अच्छा प्लेसमेंट है, यूं कहें हल्की सी मिसकम्युनिकेशन हुई, थोड़ा सा किस्मत भी रहे कि नेट को छूकर बॉल इस तरफ आई थी और जिस जगह पे गई वो बिल्कुल बराबर दूरी पे थी करण और सिद्धांत के। गलती कर बैठे वुबिन शिन, योनशंग पीछे इंतजार कर रहे थे मगर बैकहैंड पे है ये लॉब लेने की कोशिश। 15-all बहुत ही अच्छी सर्व डीप बैकहैंड पे, एरर बाय करण सिंह। लगातार आपस में बातचीत करते रहे कोरियाई जोड़ी, फर्स्ट सर्व फॉल्ट। अच्छा सर्व सेलिब्रेट किया लेकिन चेयर रेफ ने ओवररूल किया है, इसे आउट करार दिया गया है। पहले खुशी में जरूर झूम उठे थे कोरियाई जोड़ी लेकिन रेफरी के फैसले के बाद थोड़े से चौंके लेकिन आगे बढ़ना ही बेहतर। युनशुक ज़ेंग तब नहीं तो अब सही, खुश बिल्कुल नहीं है करण। दोबारा पिछली बार उन्होंने रैकेट फेंका, इस बार थोड़ा सा ध्यान रहा, रैकेट थोड़ा कीमती ज़्यादा है तो पैर ही पछाड़ लिया, पर अपने प्रदर्शन से खुश नहीं, शायद अपने से बेहतर की उम्मीद यहाँ पर। फर्स्ट सर्व फॉल्ट, युनशुक सिद्धांत। ब्यूटिफुल बैकहैंड क्रॉस कोर्ट बाय युनशुक ज़ेंग,
बेस लाइन से आए भीतर, माना कि एंटिसिपेट कर रहे हो, and he placed it beautifully across Karan Singh, taking the score line to 3-1 in the second set after leading the first, winning the first set 6-4. What lovely tennis we are watching, Mahavir, especially by the Koreans playing some fantastic doubles. Second set. An unforced error by Wunshin. 15 love. Both the Korean pairs showing a good combination, good understanding, and hitting the correct shot at the correct time. Nice serve by Siddhant, 30 love. Oh, beautifully anticipated by Karan on the net. 40 love. Doubles is all about serve, anticipation, volleys. And that's it. They make it look so easy. Second set, Siddhant and Karan trailing 2-3. After losing the first set 6-4. Mahavir, अपन बात कर रहे थे जो doubles की. Today playing tennis at this level is not easy. It's very expensive. They have to travel. They have to pay for their own hotels. They can't, you know, to have your own personal coach. So it is a big, big struggle. What we see at the top is totally different, but the real story is very, very different. खासकर उस देश में जहां एक टेनिस बॉल खरीदने के लिए 10 लोग पैसे मिलाते हैं तब एक क्रिकेट की टेनिस बॉल आती है. इट इज़ डेफिनेटली एन एक्सपेंसिव गेम व्हेन यू नीड अ ह्यूज बंच ऑफ बॉल्स टू प्रैक्टिस डेली. फर्स्ट अ फॉल्ट बाय वुबिनशिन. बहुत ही अच्छा रिटर्न, बहुत ही अच्छा क्रॉस कोर्ट वुबिनशिन द्वारा. हालांकि एक नज़र उनकी ज़रूर लाइन्समैन पे थी कि क्या ये आउट का कॉल था, लेकिन फिर भी बेहतरीन एग्जीक्यूशन. फाइनल मुकाबला पुरुषों के डबल्स का भारत और कोरिया की जोड़ी के बीच में, HPCL मित्तल एनर्जी लिमिटेड M15 चंडीगढ़ ITF वर्ल्ड टेनिस टूर्नामेंट का. Good serve on the backhand of Siddhant, which forces him to make an error. Siddhant not happy with himself. बहुत ही अच्छी सर्व वुबिनशिन द्वारा. करण सिंह ने पूरी प्रयास किया उस गेंद को रिटर्न करने का, लेकिन योनशुक बिल्कुल आसान मौका उनके लिए, कोई गलती नहीं की. कोरिया जोड़ी धीरे धीरे एक आउट का कॉल. इसी के साथ बड़ी आसानी से लव पर ये गेंद जीता और अब 4-2 की बढ़त हो गई है. दूसरे सेट में 6-4 से पहला सेट जीतने के बाद कोरियाई जोड़ी अब धीरे धीरे ट्रॉफी पर अपनी पकड़ बनाती हुई. युनशुक यांग टू सेव द सेट. ब्यूटीफुल रिटर्न बाय करण ऑन द बैक हैंड. इट इज द काइंड ऑफ स्टार्ट दैट द इंडियन पेयर नीडेड टू दिस वेरी क्रूशियल गेम. Wubinshin had no chance near the net to counter the return. बहुत ही अच्छा forehand Wubinshin द्वारा. All the four players were at the net playing volleys at each other, but it was ultimately Wubinshin whose forehand did all the damage. 15 all.
That's another moment when the luck didn't favor the Indian pair. यही सब कुछ, यही लम्हे हैं जो अगर आपके फेवर में चले जाएं तो नतीजा कुछ और है, क्योंकि दोनों टीमों में अभी फर्क ज्यादा कुछ नजर नहीं आ रहा. अच्छी सर्व मजबूर किया सिद्धांत को एरर करने में. 40-15 विंशक यांग जब जब उन पर दबाव रहा है. दबाव को खुद पर हावी नहीं होने दिया. एक और अच्छा सर्विस गेम कोरियाई जोड़ी द्वारा. 6-6 टाई ब्रेकर. सेकंड सेट बीइंग 6-6, नाउ वी गेट इनटू द टाई ब्रेक व्हिच इज द बेस्ट ऑफ 13 पॉइंट्स एंड इफ देयर इज अ थर्ड सेट इट इज गोइंग टू बी बेस्ट ऑफ 19 पॉइंट्स. दैट्स one love in favor of Karan and Siddhant. That's an unforced. Two one in favor of India. Nice solid serve down the line, but unfortunately out. Even the Koreans are pumping themselves up. 2-3. Unforced error by Yoon Suk. Change side. After every 6 points, there is a change of side. India leading 4-2. Mahavirji, very interesting tiebreaker. आपका क्या prediction है? देखिए यहाँ से तो भारत को ये set अपने नाम करना चाहिए और मुकाबला तीसरे set में जाना चाहिए. सिद्धांत serving. Weak finish by Karan Singh. This was not such a powerfully hit shot by Yoon Suk Yang, but the execution was just not there at the net. And now the Korean pair is at par with Indian team. 4-4. Needs one good fever and trying to do a big forehand shot brings the team at par. 5-5. Oh yes, 6-6. Mahavir, you must have noticed on the serve of Karan how the Korean player Bubin was trying to disturb him. Now these are tactics. And that's very well played by Indians. Leading 7-6. After 6-6, let me tell the viewers that there is a difference of 2 points. You have to have 2 clear points in order to win the tie break. 6-7. Oh, what a shot by Yoon Suk. Which completely wrong-footed Karan. He went on the backhand side. He took his time, Yoon Suk, and what a lovely winner. 7-8. It can't be closer than this. It's an out ball. Indians leading 9-8.
if the Koreans win this point, there'll be a change of sides. Otherwise, it'll be set to India. Karan is playing so well, but at very crucial times, Moawiji is doing a lot of mistakes. The important points, sara acha match khel ke important point mein mistake kar raha hai. Isse aap kya kahein? बड़ा फोरहैंड रिटर्न मारने की कोशिश में गलती कर बैठे करण सिंह और अब फिर से उस मुहाने पर आकर मुकाबला पहुंच गया है जब एक गलती भारत की तरफ से ये ट्रॉफी HPCL मित्तल एनर्जी लिमिटेड F15 चंडीगढ़ ITF वर्ल्ड टेनिस टूर का फाइनल मुकाबला कोरियाई जोड़ी के नाम हो जाएगा. ब्यूटिफुल रिटर्न ये कह सकते हैं रिजल्टिंग इन द गेम सेट एंड मैच एंड चैंपियनशिप फॉर द कोरियन पेयर ऑफ यून चुक यांग एंड वो बिन शिन. फिलहाल तो कोरियाई जोड़ी यून चुक यांग और वो बिन शिन ने बहुत ही अच्छा प्रदर्शन किया. दे हैड अ क्लिनिकल फिनिश. फर्स्ट सेट वॉज 6-4, द सेकेंड वॉज 12-10 ऑन द टाई ब्रेकर. That was a very good match, Mahavir. Both the teams executed some fantastic tennis. I think what the Indians need to learn is to take care of the emotions. You know, every day you cannot win, and that's what needs to be taught. And you just learn from your reflections and go back, come as a stronger team next time. एक बार फिर से स्वागत है आपका M15 चंडीगढ़ ITF World Tennis Tour Men's के जो डबल्स पुरुषों के मुकाबले हुए हैं जिसमें कोरियाई जोड़ी ने बाजी मारी थी. रनर अप का खिताब भारत की जोड़ी के नाम रहा करण और सिद्धांत भाटिया. करण सिंह और सिद्धांत भाटिया बेहद एक एक्साइटिंग मुकाबला रहा और जो मेहमान हैं उसमें श्री मेघराज जी IAS रिटायर्ड चीफ ऑपरेटिंग ऑफिसर भी हैं चंडीगढ़ लॉन टेनिस एसोसिएशन के. उनके साथ हैं रीत महिंदर जी जो मेंबर एग्जीक्यूटिव CLTA के और साथ ही साथ रोमन सिंह जी डायरेक्टर कोच एंड डेवलपमेंट CLTA के. और विजेता जोड़ी कोरिया की यून चुक यांग व्हाइट टी शर्ट में और ऑरेंज टी शर्ट में वो बिन शिन हमारे मेहमान, इनको बधाई देते हुए बधाई के साथ साथ ट्रॉफी भी. बहुत ही शानदार मुकाबला रहा. खिलाड़ियों के लिए युवा खिलाड़ी युवा जोड़ी लेकिन खूब जोश में नजर आए. बेहतरीन आपस में इनका समन्वय था और भारत के खिलाड़ी को भारत के मौसम में इन्होंने मात दी. और अब वक्त है ऑफिशियल फोटोग्राफ का जहां तमाम जो दोनों टीमें हैं चारों खिलाड़ी अधिकारियों के साथ मौजूद. बेहद रोमांचक टेनिस का मुजाहिरा. डबल्स के मुकाबले वैसे भी रोमांचक होते हैं. फास्ट टेनिस देखने को मिलता है. कुछ अच्छा खेल जरूर सिद्धार्थ भाटिया और करण सिंह ने दिखाया लेकिन आखिरकार यून चुक यांग और वो बिन शिन की जोड़ी कोरिया की विजेता साबित हुई.